तो लड़का तो कुछ देर चुप रहता है, फिर जब उसकी दुल्हन की रोने की आहट आती है तो बोलता है कि आज मैं दुनिया का सबसे अमीर आदमी बन गया। तो बोला कैसे? आज एक पिता ने अपने जान की टुकड़ा को दे दिया मुझे, एक भाई ने अपनी जान से भी प्यारी बहन दे दी मुझे, एक बहन ने अपनी परछाई दे दी मुझे, और एक माँ ने जो अपने दुनिया में सब कुछ दे सकती है लेकिन अपनी संतान किसी को नहीं देती, उस माँ ने अपनी आंचल की गुड़िया मुझे दे दी। और क्या चाहिए? ऐसा सोच था उस लड़का का। तो ऐसे सोच को आप लोग सपोर्ट करिए, सोच बदलिए यार, तभी दुनिया बदलेगी।